जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल आर्मी एजुकेशन स्टडी पॉइंट पर। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं सीआरपीएफ की भर्ती के बारे में कि आंसर की कब जारी होगी, टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो ये बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि इसके एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं और आंसर की अभी तक जारी नहीं हुई। काफ़ी विद्यार्थियों को इंतज़ार है कि आंसर की कब जारी होगी। तो आपकी आंसर की 10-15 दिन के अंदर जारी कर दी जाएगी। तो जिस किसी को लगता है कि मेरे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, तो वह अभी से अपनी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर दे। अब बात करते हैं कि टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो आपका अप्रैल में टाइपिंग टेस्ट होगा। आप अभी से अपनी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर दे और आप अब की बार वर्दी को हासिल कर ले। और साथ ही साथ आप फिजिकल की भी तैयारी शुरू कर दें। फिजिकल में आपकी सबसे पहले हाइट होने वाली है। इसमें लड़कों की हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और लड़कियों की हाइट 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। उसके बाद आपकी चेस्ट होगी। तो इसमें लड़कों की चेस्ट 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए और 5 सेंटीमीटर का इसमें फुलाव होना चाहिए। लड़कियों की चेस्ट इसमें मेजरमेंट नहीं की जाएगी। इसमें आपकी सिर्फ हाइट और चेस्ट होने वाली है, रनिंग इसमें नहीं होगी, न ही आपका इसमें लॉन्ग जंप या हाई जंप होगा। सिर्फ हाइट और चेस्ट इसमें आपकी होगी। तो आप अभी से अपने टाइपिंग की तैयारी शुरू कर दे, बहुत जल्द ही आपकी आंसर की जारी कर दी जाएगी। अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। ऑफिशियल नोटिस आते ही आपको कंफर्म डेट बता दी जाएगी। तो आप अभी से अपनी टाइपिंग की तैयारी में जुट जाए। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट अपडेट के लिए बने रहिए हमारे चैनल आर्मी एजुकेशन स्टडी पॉइंट पर। इसी के साथ सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत।